बॉलीवुड का एक हॉट स्टार है जिसने अपने आप को एक न्यू ब्रांड कार गिफ्ट की है, जिसकी कीमत करीब 4.5 करोड़ रुपए बताई जा रही है। और तो और ये स्टार अपनी न्यू हॉट कार में अपनी लेडी लव को लॉन्ग ड्राइव पर घुमाने के लिए निकल पड़े, लेकिन मीडिया के कैमरों ने इन्हें पकड़ ही लिया। तो कौन है ये जनाब, आइए जानते हैं। बेफिक्रे रणबीर सिंह आज 31 साल के हो चुके हैं। जी हाँ, उनका है हैप्पी बर्थडे। और अपने बर्थडे को और स्पेशल बनाने के लिए उन्होंने अपने लिए एक लग्जरी कार खरीदी है। जी हाँ, सही सुना आपने। अगर यकीन ना हो तो आप उनकी ये तस्वीरें देख लीजिए। रणबीर सिंह बीती रात मुंबई की सड़कों पर लग्जरी कार चलाते हुए नजर आए। सोर्सेस का कहना है कि बाजीराव ने ये कार अपनी मेहनत की कमाई से खरीदी है और जिसकी कीमत करीब 4.5 करोड़ रुपए बताई जा रही है। आज सिर्फ कार ही नहीं बल्कि अपनी कार में रणबीर सिंह ने अपनी लेडी लव मस्तानी दीपिका पादुकोण को लॉन्ग ड्राइव भी करवाई है, जो 1-2 पिक्चर में रणबीर के साथ कार में बैठी हुई साफ नजर आ रही है। वैसे भी जितने चर्चे उनके यूनिक और कर्की स्टाइल और बेबाक अंदाज के होते हैं, उससे कई ज्यादा चर्चे तो इनके इश्क के होते हैं। और रणबीर काफी लंबी समय से दीपिका को डेट कर रहे हैं, लेकिन बीच में ऐसी अफवाह सामने आई थी कि दोनों का ब्रेकअप हो चुका है। लेकिन अब जिस तरह से रणबीर के जन्मदिन पर दीपिका स्पेशली उनके साथ लॉन्ग ड्राइव पर निकली है, उससे ये साफ हो गया है कि दोनों एक साथ हैं। वैसे इसी के साथ हम आपको एक और न्यूज दे दें। ऐश्वर्या रॉय, शाहरुख खान, सलमान खान, अमिताभ बच्चन और करीना कपूर के साथ ही माधुरी दीक्षित के बाद अब रणबीर सिंह का वैक्स स्टैच्यू पेरिस के फेमस म्यूजियम में रखा जाएगा, जिसके लिए उनका मेजरमेंट भी हो चुका है। और रणबीर अपना वैक्स स्टैच्यू देखने के लिए बेहद एक्साइटेड है। ये रणबीर का दूसरा बर्थडे सरप्राइज है। वेल, बाजीराव का ये बर्थडे तो काफी स्पेशल रहा। एक तो उन्होंने खुद को करोड़ों की लग्जरी कार गिफ्ट की, तो वहीं दीपिका का भी उन्हें साथ मिल गया। और तो और पेरिस के गैरवियन म्यूजियम में उनका वैक्स स्टैच्यू भी लगने वाला है। और इसी के साथ उनकी हिस्टोरिकल पीरियड ड्रामा फिल्म पद्मावती भी रिलीज होने वाली है, जिसमें वो दीपिका के साथ नजर आएंगे। तो उनके फ्यूचर के लिए हमारी तरफ से भी उन्हें बेस्ट ऑफ लक। ब्यूरो रिपोर्ट, IBC 24।